has to go. We want to raise a powerful people in the church. Our Father has so much of inheritance for us. And the God which giving promise to you personally, that promise will be powerful. Luke chapter 15 verse 20. Luka ka 15va adhyay 20 number ka vachan. So he got up and went to his father, but while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him and kissed him. तब वह उठकर अपने पिता के पास चला. वह अभी दूर ही था तब उसके पिता ने उसे देखकर तरस खाया और दौड़कर उसे गले लगाया और बहुत चूमा. I pray that you know God will speak to you tonight. प्रार्थना करता हूँ कि परमेश्वर आज रात आपसे बात करेगा. Everyone sits right. सभी लोग सीधे बैठे. And you know be eager to listen to God's word. और तत्पर रहे परमेश्वर का वचन सुनने में. If you sit and think about something else, your life will not be transformed. अगर आप यहाँ पर बैठ के दूसरों चीजों के बारे में सोचते रहते हो तो आपका जीवन नहीं परिवर्तित होगा. If your mind get distracted, bring it back. अगर आपका मन में गड़बड़ी आती है तो मन को फिर एक बार स्थल पर लाए. And it's only you know almost it's 7:30 in the evening, so I don't think that you know this is a sleeping time. अभी तकरीबन 7:30 बजे है शाम के, तो मुझे नहीं लगता है कि सोने का समय है. And especially I believe in Mumbai, nobody sleeps soon. और मेरी आशा है कि मुंबई में इतना जल्दी कोई नहीं सोता. Listen to God's word eagerly. परमेश्वर का वचन तत्पर तरीके से सुने. See, for some time you are studying about experiencing the love of the father. अभी देखो कुछ क्षणों के लिए हम ये सीख रहे हैं कि पिता के प्रेम का अनुभव करना. Bible says, पवित्र शास्त्र कहता है, God is love. परमेश्वर प्रेम है. It is not God is also love, God is love. ऐसा नहीं कि परमेश्वर भी प्रेम है, पर ऐसा है कि परमेश्वर प्रेम है. You understand? It's not he also have love. इसका मतलब ये नहीं कि उसके पास प्रेम भी है. No, it's only have love. No, उसके पास प्रेम है. हालेलुया. So God is love. परमेश्वर प्रेम है. And his love is unconditional. और उसका प्रेम जो है बेशर्त का प्रेम है. His love is unchanging. उसका प्रेम कभी नहीं बदलने वाला है. His love is eternal. Its love is steadfast love. और उसका प्रेम जो है बढ़ता हुआ, उसका प्रेम सार्वकालिक है. Once he decided to love you, nothing can change his mind. अगर एक बार उसने इच्छा किया कि वो आपसे प्रेम करेगा, कोई भी चीज उसका मन नहीं बदल सकती. You can hate him, you can run away from him, but nothing will change his mind. To change him to you know stop loving you. आप उससे नफरत कर सकते हो, आप उससे दूर भाग कर जा सकते हो, पर वो करने से भी उसका मन नहीं फिरेगा कि वो आपसे प्रेम करे. It is your choice whether you want to love him and serve him or not. It is your choice. ये आपका चुनाव है कि आपको उसकी सेवा करनी है या आपको उसे प्रेम करना है या नहीं. But I'm here to tell you, God has already decided to love you so much. Nothing in this world can change that. पर यहां पर मैं खड़ा हूं ये आपको बताने के लिए कि परमेश्वर ने निर्णय किया है कि आपसे प्रेम करने का, और इस दुनिया में कोई भी यह चीज नहीं बदल सकता. He loves you so much. वो आपसे बेहद प्रेम करता है. We all know that God loves us. हम सभी को पता है कि परमेश्वर हमसे प्रेम करता है. But it's only a mental ascent. You know, it's only in the mind level. पर यह सिर्फ मन में जकड़ी हुई बात है, सिर्फ मानसिक है. But you should, in coming days, you should experience, you should feel, you should taste his love. पर आने वाले दिनों में आपको अनुभव करना है, महसूस करना है और चखना है परमेश्वर के प्रेम को. David says in Psalm 34. दाऊद कहता है भजन संहिता 34वें अध्याय में. Oh, taste and see that the Lord is good. चक्कर देखो कि परमेश्वर कितना भला है. God is a good God. परमेश्वर भला परमेश्वर है. It is time for us to experience His goodness and His mercy and His love in our life. अभी ये समय है हमारे जीवन में उसके प्रेम को, उसकी भलाई को और उसकी दया को अनुभव करना. Nothing in this world can satisfy your heart, which when you are longing for love. आपके इस दुनिया में कोई भी ऐसी चीज जो आपको तृप्त नहीं कर सकती, जिसके लिए आप प्रेम के लिए बहुत तरसते हो. If you are not satisfied and happy with God's love, nothing in this world will satisfy you. Sorry. If you're not satisfied with God's love, अगर आप परमेश्वर के प्रेम से तृप्त नहीं हो, nothing in this world will satisfy you. तो इस दुनिया में कोई भी चीज आपको तृप्त नहीं कर सकती. You know, shall I tell you something? क्या मैं आपको कुछ बताऊं? The pitiest people in the world. और दुनिया में बदतर लोग जो है, pitiest, the people whom I feel very sad for. और जो बदतर मतलब जिनके लिए मुझे बहुत बुरा लगता है.
The people were longing for love from human beings. और जो लोगों से प्रेम करने प्रेम पाने के लिए प्राप्त करने के लिए तरसते हैं. Some wives, you know, expecting lot of love from the husband, and sometimes they don't get it. अब कभी-कभार ऐसे होता है कि बहुत सारी पत्नियां पति से बहुत सारा प्रेम की अपेक्षा करती हैं और कभी-कभार उन्हें वो नहीं मिलता. Sometimes the husbands, you know, expect love from the wife and they don't get it. कभी-कभार वो पति अपने पत्नी से प्रेम की अपेक्षा करता है और उसे नहीं मिलता. Sometimes children expect love from the parents and they don't. कभी कभार बच्चे माता पिता से प्रेम की अपेक्षा करते हैं और उन्हें नहीं मिलता. Sometimes parents expecting love from the children and they don't get it. कभी कभार माता पिता बच्चों से प्रेम की अपेक्षा करते हैं और वो उन्हें नहीं मिलता. And the world is longing for the love. और ये पूरी दुनिया प्रेम के लिए तरसती जाती है. Some of the young boys, you know, longing for love from one girl. अभी कोई कोई नवयुवक लड़के जो है लड़की के प्रेम के लिए तरसते हैं. And some young girls longing for love from one boy. और कोई नवयुवक लड़की या कोई लड़के के प्रेम के लिए तरसती है. You know, people are longing for love so much. देखो लोग जो है प्रेम के लिए बहुत तरसते हैं. The more you try to get love from people, you will be terribly disappointed. जितना आप लोगों से प्रेम प्राप्त करने का प्रयास करोगे, बताना चाहता हूँ कि आप बेहद तरीके से निराश हो जाओगे. Many wives are unhappy. They have a complaint that my husband is not loving me. बहुत सारी पत्नियों की ये तकरार है और वो बहुत ही नाखुश है और ये बोलते हैं कि मेरा पति मुझसे प्रेम नहीं करता. And many husband also have the same kind of complaint. और यही प्रकार की तकरार जो है पति भी करते हैं. See, one man was about to enter into a marriage. अभी एक जो पुरुष था जो है शादी करने की ओर पर था. Was already, you know, in more than 35. अभी उसका लगभग उम्र 35 हो गया था. And one time I asked him, brother, when are you going to get married? अभी मैंने बोला भाई कब आप शादी करने वाले हो? He said, you know, I'm looking for a girl who can able to love me like my mother. और मैं वो उन्होंने मुझे ऐसे जवाब दिया कि मैं ऐसी लड़की की तलाश में हूँ जो मुझे ऐसा प्रेम करे जैसे मेरी माँ मुझसे प्रेम करती है. Which is in my understanding, it is impossible. अभी मेरे समझदारी के मुताबिक ये असंभव है. Nobody can love you like your mother. आपकी माँ के जैसा आपसे कोई भी नहीं प्रेम कर सकता. Your mother love is different category. आपकी माँ का प्रेम जो है अलग स्तर पर है. God's love is in another different highest category. परमेश्वर का प्रेम एक महान एक ऊंचे स्तर पर अलग ही स्तर पर है. Your father's love is in another category. आपके पिता का प्रेम एक अलग स्तर पर है. Wife's love is in another category. पत्नी का प्रेम वैसे ही अलग स्तर पर है. But if you're searching for a girl who can able to love you like a mother, hopefully you will not get married. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसी लड़की की तलाश में हो जो लड़की आपसे ऐसा प्रेम करे जैसे आपकी माँ आपसे प्रेम करते हो. बताना चाहता हूँ कि आपकी शादी नहीं हो सकती. Mother pours her heart for you. She loves you so much. और जो माँ होती है अपना हृदय उमड़ती है और उंडेल कर आपसे बहुत प्रेम करती है. Even in her 60s and 70s and 80s, she wants to wake up and do things for you. और उसकी 60, 70, 80 साल की उम्र में भी वो सुबह उठकर आपके लिए कुछ बनाने का प्रयास करती है. She wants to prepare food. She wants to prepare coffee for you. आपके लिए कॉफी बनाती है, आपके लिए खाना बनाती है. She'll say, my son, I want to do this. Even though she was not able to walk, she will try to do things. अभी वो माता चल भी नहीं पाती तो बोलती कि मेरे बेटे मैं तेरे लिए ये सब करना चाहती हूँ. That's a mother's love. ये माँ का प्रेम है. But there is no guarantee whether your wife will make a coffee in the age of 25. अभी इसकी कोई guarantee नहीं है कि आपकी पत्नी 25वीं उम्र में आपके लिए कॉफी बनाएगी. Nowadays we have to make a coffee and wake them up. अभी इन दिनों में ऐसा है कि हमें खुद कॉफी बना के उनको नींद से जगाना पड़ता है. I want to give one advice for young brothers. मैं जो है नवयुवक भाई के लिए एक सलाह देना चाहता हूँ. Before you get married, शादी करने से पहले, you ask the girl one question. एक लड़की को एक सवाल पूछे. What time you will wake up? कितने बजे तू नींद से उठेगी? Don't miss this question. ये सवाल पूछना ना भूले. Make sure that without fail you'll ask this question. बाक एक बात पक्के करे कि बिना किसी नाकामे से ये सवाल आप उससे जरूर पूछे. If she is a person who's going to wake up after 9 o'clock, don't marry that person. अगर वो ऐसी लड़की है कि सुबह 9 बजे के बाद उठने वाली है तो बताना चाहते हो कि उस लड़की के साथ शादी ना करे. Life long you'll never get a breakfast. जीवन भर आपको बेल नाश्ता नहीं मिलेगा. Only break and fast, but you'll not get food. सिर्फ आपको ब्रेक मिलेगा और उपवास मिलेगा पर खाना नहीं मिलेगा. I don't know whether you've seen those things in Hindi cinema.
मुझे पता नहीं आपने ये सारी चीजें हिंदी सिनेमा में देखी है या नहीं. नॉट नाउ बट इन द पास्ट. अभी नहीं पर कुछ समय पहले. सो वी यूज्ड टू सी इन आवर तमिल सिनेमा. तो हम हमारे तमिल के सिनेमा में ऐसे कुछ देखते थे. नाउडेस इवन इन सिनेमा दे आर नॉट शोइंग दैट. अभी इन दिनों में सिनेमा में भी ये सारी चीजें नहीं दिखाते. द वाइफ विल वेक अप इन द मॉर्निंग. और पत्नी सुबह उठेगी. शी विल गो एंड टच द फीट ऑफ द हस्बैंड. और जाकर पति के पैर छुएगी. You know we call it thali and I think you people call it as what is mangal sutra. और हम जो है तमिल में उसे थाली कहते हैं और हिंदी में उसे मंगल सूत्र कहा जाता है. So they will take that. और वो मंगल सूत्र लेगी. They will do like this. ऐसे ऐसे करेगी. They will kiss it. उसे चूमेगी. And you know they will go and make a coffee for the husband. और जाकर अपने पति के लिए कॉफी बनाएगी. Today we have to do that. आज ये सारी चीजें हमें करनी पड़ती है. We have to go morning wake up touch our wife feet. हमें सुबह जाकर अपने पत्नी के पैर को छूना पड़ता है. If they have that mangalsutra, we have to. अगर उनके पास वो मंगल सूत्र है तो वो के दे ले के हमको ऐसे ऐसे करना पड़ता है. इट इज अप टू यू वेदर टू वेक हर और नॉट. वेक हर अप और नॉट. अभी ये आप पर निर्भर होता है कि आपको उसे नींद से उठाना है या नहीं. सम पीपल इफ दे आर स्लीपिंग दैट इज गुड फॉर यू. कोई कोई जो है पत्नी अगर सो रही है तो वो आपके लिए बहुत अच्छी बात है. इफ यू वेक देम अप ओनली ट्रबल स्टार्ट्स. अगर नींद से उठाओगे तभी परेशानी शुरू. एज लॉन्ग एज दे आर स्लीपिंग पीसफुली यू कैन ऑल्सो बी पीसफुल. जब तक वो शांतिमय सो रही है आप भी शांतिमय रहते हो. That is the today's condition. Yeah, आज के condition है. And so some people expecting, you know, so I want someone to love me like my mother. It is impossible, brother. It is impossible. कोई कोई भाई ऐसे ही ये अपेक्षा करते हैं कि मुझे ऐसी पत्नी चाहिए जो मेरे माँ के समान मेरी माँ के समान मेरी देखभाल करे. मैं बताना चाहता हूँ कि भाई यह असंभव है. If you expect like that, if you think like that, you will be terribly disappointed. और बताना चाहता हूँ कि इस प्रकार से अगर आप सोचते हो या तो अपेक्षा करते हो तो बहुत भारी रूप से आप जो निराश हो जाओगे. When you get into marriage, अगर आप शादी के मोड़ पर जाते हो, don't have too much of expectation. बहुत सारी अपेक्षा में ना रहो. Don't think what I will get. आप ऐसे ना सोचे कि मुझे क्या मिलेगा. Some girls thinks like this. कोई कोई लड़कियां ऐसे सोचती है. After I get married, देखो मेरी एक बार जब शादी हो जाएगी, my husband will take me in the bike. मेरा पति मुझे बाइक पे लेके जाएगा. Hardly ever they will take you. कम से कम वो आपको लेके जाएगा. Sometimes they will take you, they will not go slow in the speed breaker, they will go fast and you will fall down. कभी कभार वो आपको लेकर जाएगा. स्पीड ब्रेकर आएगा तो धीरे नहीं तेजी से जाएगा और आप गिर जाओगे. And wife is also not that, you know, they are not that much careless. और पत्नी जो है ऐसे भी नहीं है कि इतना सारा मैं नहीं देखभाल करने वाली. Hold the husband in such a tight way, if I fall, you also have to fall. पति को इतने जोर से वो पकड़ती है अगर पत्नी गिरने वाले तो पति भी उसके साथ जरूर गिरेगा. And they have expectation. After my marriage, my husband will do this. My husband will be very romantic. He will come and give me rose and chocolate and this and that. और मेरी बहुत अपेक्षा है जब मेरी शादी होगी तो मेरा पति मेरा ऐसे देखभाल करेगा. बहुत ही रोमांचक रहेगा. मुझे गुलाब देगा. मुझे चॉकलेट देगा. बट आफ्टर मैरिज यू विल बी सीइंग योर हस्बैंड ऑलवेज सिटिंग एंड डूइंग विद दिस फोन. और अगर आप शादी के बाद आपको बताना चाहता हूँ कि आपका पति क्या करेगा. सिर्फ फोन में लगा हुआ रहेगा. इफ यू कॉल हिम, यू नो, इफ यू आस्क हिम, ही विल से हां, व्हाट डू यू वांट. और अगर आप उसे बुलाओगे और कुछ पूछोगे तो बोलेगा हाँ क्या चाहिए तुम्हें. इफ यू कॉल हिम, यू नो, कम लेट्स गो टू शॉप. अगर आप बोलोगे कि चलो दुकान में जाते हैं. एज इफ द स्मॉल चिल्ड्रन, यू नो, क्राइंग टू गो टू स्कूल, यू विल गो लाइक दैट. और जो है जैसे छोटा बच्चा जो स्कूल में जाने के लिए रोता है वैसे वो जाएगा. यू नो, and the wife get disappointed. अभी पत्नी इससे निराश होती है. And the husband also go with lot of expectation. अभी पति भी बहुत सारी अपेक्षा के साथ जाता है. When I get married, जब मेरी एक बार शादी हो जाती है. No hotel food pasta. कोई भी होटल का खाना नहीं पासबान. After I get married, my wife will cook the food. शादी होने के बाद मेरी पत्नी मेरे लिए खाना पकाएगी. She will wash the clothes. वो कपड़े मेरे लिए धोएगी. And she will iron the clothes. वो मेरे कपड़े इस्त्री करेगी. But after marriage, और शादी के बाद, still the hotel food continues. और वो होटल का खाना जारी रहता है. After marriage, he is washing. शादी के बाद वो पति खुद कपड़े धोता है. He is ironing. वो कपड़े इस्त्री करता है. Not in your house, it's happening somewhere else. आपके घर में नहीं, किसी और घर पे ऐसे होता है. Expectation. अपेक्षा. So when you get into marriage, what to expect? जब आप शादी करने की मोड़ पर हो तब क्या अपेक्षा करते हो?
Nothing, brother, absolutely nothing. भाई कुछ भी अपेक्षा ना करो, कुछ भी अपेक्षा नहीं करो. If you expect, you'll be disappointed. अगर अपेक्षा करोगे तो निराश हो जाओगे. Oh, my wife will do this, my husband will do that, you'll be disappointed. मेरी पत्नी ये करेगी, मेरा पति वो करेगा, आप निराश हो जाओगे. Don't expect anything, go with the plan what you can give in that marriage. और जो है अपेक्षा ना करो, पर जो है योजना के साथ जाओगे कि इस शादी में मैं क्या दूंगा. What you can do for your husband, what you can do for your wife. मेरे पत्नी के लिए मैं क्या करूंगा, मेरे पति के लिए मैं क्या करूंगी. You know, that is what, you know, we have to do it. यही तो हमें सब कुछ करना है. So I want to tell you, don't expect love from any man. वही तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किसी भी मनुष्य से प्रेम की अपेक्षा ना करो. Don't moron and saying every nobody loves me, my husband not loving me, my children also not loving me. यहाँ वहाँ जाकर ऐसे तकरार ना करो कि कोई भी मुझे प्रेम नहीं करता, मेरा पति भी मुझसे प्रेम नहीं करता, मेरे बच्चे मुझे प्रेम नहीं करते. You should be filled with the love of God. आपको परमेश्वर के प्रेम से भरना है. You should be satisfied with the love of God. परमेश्वर के प्रेम से आपको तृप्त होना है. Many times people are not excited about, you know, God loves you. They are not excited about that. अभी बहुत सी बार ऐसे होता है कि परमेश्वर आपसे प्रेम करता है, ये सुन के बहुत से लोग इतना खुश नहीं होते. Why? क्यों? Because they're not able to see God. क्योंकि वो परमेश्वर को देख नहीं पाते. They're not able to feel His love. वो उसके प्रेम का महसूस नहीं कर पाते. But if it is human being, पर अगर कोई मनुष्य है, they can see that person. वो उस व्यक्ति को देख सकते हैं. They can, you know, feel that love of that person. और उस व्यक्ति के प्रेम को महसूस कर सकते हैं. So they think they enjoy that. तो वो सोचते हैं कि उस समय आनंद उड़ा सकते हैं. But I want to tell you. और मैं आपको कुछ बताऊं. God is more real than the person who's sitting next to you. परमेश्वर आपके बाजू में जो व्यक्ति बैठा है उससे भी ज्यादा सत्य है. When you started to get closer to him, you can started to feel his love and feel everything from him. जितना ज्यादा परमेश्वर के नजदीक जाते हो उतना ही ज्यादा उसके प्रेम का अनुभव करना है शुरू करते हो और महसूस करना शुरू करते हो. The more I study about this passage, जितना इस शास्त्र भाग के मैं पढ़ता हूँ, Luke chapter 15, लूका का 15वां अध्याय, I am so amazed by the love of God. मैं बहुत ही आश्चर्यचकित हुआ परमेश्वर से प्रेम से लेके. The whole parable, it's not about the prodigal son. और ये पूरा दाखला जो है उड़ाव पुत्र से लेकर नहीं. I want to tell you, this whole parable is about the father. अभी मैं ये पूरा दाखला बताना चाहता हूँ कि ये पिता के बारे में है. Jesus told this parable to tell people how much the heavenly father loves you. अभी यीशु मसीह ने ये दाखला लोगों को क्यों बताया, कि ये बताने के लिए कि पिता आपसे कितना प्रेम करता है. In this story, इस कहानी में the boy separated from the father, और ये लड़का अपने पिता से अलग हो गया. But the father is always waiting for the boy. पर पिता जो है अब बेटे के लिए हमेशा रुका था. Keep on thinking about him. हमेशा उसके बारे में सोच रहा था. You know, always. You know, his thoughts were always filled about that boy. देखो हमेशा उस पिता के दिमाग में उस बेटे के विचार घूम रहे थे. Shall I tell you? क्या मैं आपको कुछ बताऊं? Thoughts are very powerful. और ये सोच बहुत ही सामर्थ्यशाली है. Thoughts consumes lot of energy. और सोच में बहुत सारी ऊर्जा बनी रहती है. When you started to think about something, जब आप किसी चीज के बारे में सोचना शुरू करते हो, you started to burn lot of energies. आप जो है बहुत सारी ऊर्जा वहां पर जमा करते हो. Especially when you go into deep thinking, you know, you burn lot of energy. और खास करके कोई गहरी सोच में आप पड़ जाते हो तो बहुत सारी ऊर्जा आप इकट्ठा करते हो, जमा करते हो. By thinking, sometimes you can become tired. और सोचने से ही कभी कभार आप बहुत थक जाते हो. You understand? समझ में आ रहा है? And you know, God always thinking about you. और देखो परमेश्वर हमेशा आपके बारे में सोचता है. I told you last time. मैं आपको पिछली दफा बताया. You know what is God's favorite topic? और परमेश्वर का प्रसिद्ध टॉपिक क्या है? Some of you may have some favorite topic. आपके कोई कोई प्रसिद्ध टॉपिक रहेंगे. You may be excited about certain things. आप कोई कोई चीज से लेकर बहुत ही खुश रहेंगे. But God is not excited about certain things. पर परमेश्वर कोई दूसरे चीजों से लेकर खुश नहीं. God is not excited about any sports car. परमेश्वर कोई स्पोर्ट्स कार से लेकर इतना खुश नहीं. God is not excited about any bikes. परमेश्वर कोई बाइक से लेकर खुश नहीं. God is not excited about any big bungalows. परमेश्वर कोई बड़े बड़े बंगलों से लेकर खुश नहीं. God is not excited about beautiful garden. परमेश्वर जो है सुंदर वाटिका से लेके खुश नहीं. And if you go and talk to him about beautiful garden, he is not excited about that. अगर आप परमेश्वर से सुंदर वाटिका के बारे में जाके बात करोगे तो इससे लेकर इतना वो खुश नहीं रहेगा. God is not excited about beautiful places. परमेश्वर सुंदर सुंदर जगहों से लेके इतना आकर्षित नहीं. You may be excited about beautiful places. आप सुंदर जगहों से लेके आकर्षित रहे होंगे. You see some places and say, wow, so beautiful. आपने कोई अगर जगह देखा तो बोलेंगे, wow, कितना सुंदर है. I'm so excited. मैं इससे कितना देखकर आकर्षित हुआ हूँ.
You may be excited about that. आप इससे लेके बहुत आकर्षित रहोगे. But I want to tell you, God is not excited about all those things. पर मैं आपको कुछ बताऊं कि परमेश्वर ये सारे चीजों से लेकर आकर्षित नहीं. You know, God is not excited about beautiful dresses. परमेश्वर सुंदर कपड़ों से लेकर आकर्षित नहीं. Some of you may be excited when you see dress. You say, wow, so nice. आप कोई सुंदर सुंदर ड्रेस देखते हो तो आप उससे देखकर आकर्षित होकर बोलते कि वाव ये कितना अच्छा है. God is not excited about that. परमेश्वर ये चीजों से आकर्षित नहीं. God is excited about you. परमेश्वर आपसे आकर्षित है. You are God's favorite topic. आप जो है परमेश्वर का प्रसिद्ध मुद्दा हो. God is always thinking about you. परमेश्वर हमेशा आपके बारे में सोचता है. Do you believe that? क्या आप उसपे विश्वास करते हो? From today onwards, you must believe that. आज से लेकर आपको इस पे विश्वास करना है. You must strongly believe that. आपको गंभीर रूप से विश्वास करना है. You are God's favorite topic. आप परमेश्वर का प्रसिद्ध मुद्दा हो. Whenever we talk about you, God is excited. जब जो है वो आपके बारे में बात करता हो तो वो आकर्षित हो जाता है. I already told you. मैंने पहले ही आपको कहा. You are not in this world because of your parents. आपके माता पिता के वजह से आप इस जगत में नहीं हो. No, no, no. God thought about you. That's why you are in this world. नहीं नहीं नहीं. परमेश्वर ने आपके बारे में सोचा इसलिए आप इस दुनिया में हो. It is God who brought you into this world. वो परमेश्वर ही है जिसने आपको इस जगत में लाया. It was God who was thinking about you. वो परमेश्वर था जो आपके बारे में सोच रहा था. And when you born, जब आपका जन्म हुआ, it was like a God's dream came into fulfillment. अब ये कुछ ऐसे हुआ कि परमेश्वर का जो सपना था जो पूरा हो गया. It was God's dream manifested. अब ये परमेश्वर का जो सपना था जो प्रकट हो गया. Can you able to believe that? क्या आप इस पे विश्वास करते हो? You are God's dream. आप परमेश्वर का सपना हो. Some people have a dream of building a new own house. पर कोई कोई लोग ऐसा सपना देखते हैं कि मैं खुद का घर बना रहा हूँ. When they build a own house, they want to show everyone. जब वो खुद का घर बनाते हैं सभी को वो दिखाना चाहते हैं. Call everyone, come and see, come and see. सभी को बुलाते हैं कि आकर देख लो देख लो. Because it's their dream and the dream came into fulfillment. क्योंकि वो उनका एक सपना था और वो पूरा हो गया. And I want to tell you, you are God's dream. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप परमेश्वर का सपना हो. Believe me. विश्वास करें मेरा. You're not an ordinary person. आप सामान्य व्यक्ति नहीं. You're a God's dream. आप परमेश्वर का सपना हो. You are always full. You know, you are always full in his mind. आप जो है हमेशा उसके मन में उसके दिमाग में भरे रहते हो. You know what David says? आपको पता है दाऊद ने क्या कहा? David is not impressed by his own thoughts about God. अभी दाऊद जो है उसके खुद के सोच जो है परमेश्वर के लिए जो थी उससे लेकर वो इतना आकर्षित नहीं हुआ. He's not impressed about that. उससे लेकर वो इतना आकर्षित नहीं हुआ. He's not thinking, wow, see, I have a beautiful concept about God. उसने ऐसा नहीं बोला कि देखो कि मेरे परमेश्वर से लेके कितनी अच्छी अच्छी सोच है. See, I have a great understanding about God. परमेश्वर से लेके मेरी महान समझ है. What overwhelms David, it's you know what God is thinking about. अभी परमेश्वर जो दाऊद को क्या चीज के उबलाता है कि परमेश्वर क्या सोच रहा है उसके बारे में. Read Psalm 8. भजन संहिता आठवां अध्याय पढ़े. बाइबल सेज, पवित्र शास्त्र कहता है, David is saying, दाऊद कहता है, What is man that you are mindful of him? अभी जो है तुम मनुष्य ही क्या हो जो उसके बारे में सोच सकते हो. What is man? मनुष्य ही तुम क्या हो. You are mind full of him. तो तुम्हारा मन परमेश्वर से भरा हुआ और उससे लेके सोचते हो. God is thinking about man. और परमेश्वर मनुष्य किससे लेके ऐसा सोचता है. God is always thinking about you. परमेश्वर हमेशा आपके बारे में सोचता है. You are full in the mind of God. आप जो है परमेश्वर के मन में पूरी तरह से भर चुके हो. What is man that you are mindful of him? और जो है मनुष्य ही वो क्या है जो परमेश्वर की सोच से भर चुके हो. Psalmist David is asking question, God, why you are always thinking about this man? अभी यहाँ पर भजन संहिता में वो भजन संहिता कहता है कि परमेश्वर क्यों आप मनुष्य के बारे में इतना ज्यादा सोचते हो. What is so special about him? आप मनुष्य से लेके इतनी खास बात क्या है. Why your mind is full of man all the time? आपका मन हमेशा मनुष्य के बारे में क्यों सोचते रहता, क्यों भरा है. You don't know, but I want to tell you, God loves you so much, so he's always thinking about you. आपको पता नहीं पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर आपसे बेहद प्रेम करता है इसलिए वो आपके बारे में हमेशा सोचते रहता है. You understand? समझ में आ रहा है. You're always in the mind of God. आप हमेशा परमेश्वर के मन में पड़े रहते हो. And to love you, it's his decision. और आपको To love you, it is his decision. अभी आपको प्रेम करना वो उसका निर्णय है. Nothing can change that. और उसके लिए कोई भी नहीं बदल सकता. I already told you. मैंने पहले ही आपको कहा.
God has never been separated from you. और परमेश्वर ने खुद को आपसे कभी अलग नहीं किया. It is your feeling that you went far away from God. अभी ये आपकी महसूसियत थी कि मैं परमेश्वर से बहुत दूर जा चुका हूँ. It is because you did not read the Bible. It is because you are not going to the church. It is because you know you are doing certain sin. You felt you are gone far away from God. अभी ये क्यों हुआ? क्योंकि आप ऐसा सोच, आप पवित्र शास्त्र नहीं पढ़ते हो और आप कलीसिया में नहीं जाते हो और आप इसके वजह से आप ऐसा सोचते हो कि मैं परमेश्वर से बहुत दूर जा चुका हूँ और आप पाप भी करते हो, इसके वजह से आप ये सोचते हो. You know, last week I was talking to one of my classmates. देखो, मैंने पिछले सप्ताह जो है मेरे क्लास में जिसे व्यक्ति कुछ मेरे क्लास के दोस्त को मैंने ऐसे कुछ कहा. Very close friend. मेरा बहुत ही नजदीक मित्र. I was asking him, how are you? वो मुझे पूछ रहा था कि तुम कैसे हो. Fine. मैंने बोला कि सब कुछ ठीक है. Only one thing. सिर्फ एक चीज. What happened? I thought maybe he has a problem in his family. मैंने बोला कि क्या है, क्या हुआ? मुझे लगा कि उसके परिवार में कुछ समस्या रहेगी. He said only one thing. I'm going far away from God. और उसने बोला कि सिर्फ एक चीज है कि मैं परमेश्वर से बहुत ही दूर जा रहा हूँ. I'm not close to God. मैं परमेश्वर से नजदीक नहीं हूँ. I'm going far away from God. मैं परमेश्वर से दूर जा रहा हूँ. I told him. मैंने उसे कहा, brother, भाई, it is your feeling that you went far away from God. ये तेरी महसूसियत है जो तुझे लगता है कि तू परमेश्वर से बहुत दूर गया है. But the reality is this. पर सच्ची बात ये है, God has never been far away from you. परमेश्वर आपसे कभी दूर नहीं गया. He's always close to you. वो आपके साथ हमेशा रहता है. He never leaves you nor forsakes you. वो कभी तुम्हें छोड़ता नहीं, कभी तुम्हारा त्याग नहीं करता. It is your feeling that you felt separated from God. ये तुझे ऐसे लगता है कि तुम की मैं परमेश्वर से अलग जा चुका हूँ. You know, last time I told you. देखो, पिछली दफा मैंने आपसे कहा, your sin, आपका पाप, separated you from God. आपको परमेश्वर से अलग किया. Listen to me carefully. ध्यान देकर सुने मुझे. Your sin, आपका पाप, separated you from God. आपको परमेश्वर से अलग किया. But I want to tell you the same thing. पर मैं आपको यही चीज एक बार बताना चाहता हूँ. But your sin, पर आपका पाप, never separated God from you. परमेश्वर को आपसे कभी अलग नहीं किया. You understand? समझ में आ रहा है? Your sin never separated God from God. Is always with you. अभी परमेश्वर हमेशा आपके साथ है. आपके पाप की वजह से परमेश्वर आपसे कभी दूर नहीं गया. Where you can run away from his presence. उसकी उपस्थिति से लेकर कहाँ भागोगे? He's an omnipresent God. वो जो है बहुत ही बड़ा भव्य परमेश्वर. You can never run away from the presence of God. आप परमेश्वर की उपस्थिति से कभी दूर नहीं जा सकते. You run wherever you want. God is there. आप कहीं पर भी जाके भागो पर परमेश्वर वहां पर उपस्थित है. Whether you feel it or not, he's there. आप महसूस करो या ना करो पर वो वहां पर है. God is not inside something, everything inside God. और परमेश्वर किसी चीज के अंदर नहीं है पर सारी चीजें परमेश्वर के अंदर है. God is not inside this universe is inside God. परमेश्वर इस ब्रह्मांड के अंदर नहीं है पर यह ब्रह्मांड परमेश्वर के अंदर है. He fills everywhere. You go anywhere, he is there. किसी भी जगह पर जाओ, हर एक जगह उसने भर दी है, हर एक जगह पर वो है. It is your blindness makes you to feel separated from God. ये आपका अंधपन है जिसके वजह से आपको ऐसा लगता है कि मैं परमेश्वर से अलग हुआ हूँ. It is because of your blindness you think that God is not there in that place. ये आपके अंधेपन की वजह से आपको लगता है कि परमेश्वर इस जगह पर उपस्थित नहीं है. But the reality is God has never been separated from you. पर सच्ची बात यह है कि परमेश्वर ने खुद को आपसे कभी अलग नहीं किया. It is the human's feeling that you know they feel separated from God. अब ये इंसान की महसूसियत है कि उन्हें लगता है कि हम परमेश्वर से अलग हुए हैं. I used to think like this. मैं हमेशा ऐसे सोचता था. I used to believe that. मैं इस पे विश्वास करता था. That while Jesus was hanging on the cross, जब यीशु मसीह क्रूस पर टांगे गए थे, the Father God has forsaken him. अभी पिता ने जो है उसका त्याग किया. I used to think that. I used to believe that. I used to preach that. मैं अभी ये सोचता था, विश्वास करता था और इसी चीज से लेके मैं प्रचार भी करता था. But as I started to grow in the knowledge and the understanding of God, I come to know never the Father God has separated anyone, never forsaken anyone. और जब भी मैं परमेश्वर के ज्ञान में, उसकी समझ में जो है जब बढ़ने लगा, तब मुझे पता चला कि परमेश्वर ने कभी भी खुद को लोग कभी किसी से अलग नहीं किया.
But you may ask a question. पर आप एक सवाल पूछोगे. But Pastor Jesus said, my father, why you have forsaken me? पर पासबान यीशु मसीह ने तो वहाँ पर कहा है कि मेरे पिता, आपने मेरा त्याग क्यों किया? I used to think like this. मैं इस प्रकार से सोचता था. If at all the Father God forsaken one person, he forsaken Jesus on the cross. I used to think like that. अब मैं इस प्रकार से ऐसा सोचता था कि अगर परमेश्वर ने किसी एक व्यक्ति का अगर इस जगत में त्याग किया है, तो वो यीशु मसीह है. But now I come to know that even on the cross, he never forsaken his son Jesus. अभी मुझे अभी पता चला है कि क्रूस पर यीशु मसीह का भी पिता ने त्याग नहीं किया. Then Pastor, why Jesus said like that? फिर पासबन यीशु मसीह ऐसा क्यों कहते हैं? Listen to me carefully. ध्यान देकर सुने मुझे. On the cross, क्रूस पर, the sins of the whole world was laid upon Jesus. पूरे जगत, पूरे दुनिया के पाप जो है यीशु मसीह पर लादे गए थे. Before that, Jesus never sinned. उससे पहले यीशु मसीह ने कभी पाप नहीं किए. Never had a sin nature inside of him. उसके अंदर कोई पाप का स्वभाव नहीं था. He has nothing to do with sin. उससे पाप से लेकर उसका कोई लेना देना नहीं था. You understand? समझ में आ रहा है? But when the sins of the world was laid upon him on the cross, पर जब उस क्रूस पर सारी दुनिया के पाप यीशु पर लादे गए, Now he began to think like a human being. अभी वो यीशु मसीह इंसान के जैसे सोचने Now लगा. He began to enter into a kind of a spiritual blindness. अभी जो है आत्मिक जो है अंधेपन में वो जा पहुंचा. Because it is a tendency of a man whenever he get into trouble, he used to think that God has forsaken him. अभी जो है मनुष्य के ये सोच विचार ही है कि जब भी मैं परेशानी में पड़ता हूँ, तो उसे ऐसा लगता है कि परमेश्वर ने उसे छोड़ दिया है. It is man's tendency. अभी ये मनुष्य की सोच विचार है. Whenever they get into some trouble, whenever things did not work it out, they think immediately, God has forsaken me, brother. Why God has forsaken me? अभी उनके जीवन में जब कोई काम चीजें काम नहीं करते या तो कोई परेशानी में पड़ जाते हैं, तो उन्हें ऐसे लगता है उनके सोच विचार के मुताबिक कि परमेश्वर ने मेरा क्यों त्याग किया, भाई मुझे परमेश्वर ने क्यों छोड़ा. That is a man's tendency. अभी ये मनुष्य की सोच विचार है. Jesus was hanging on the cross. जब यीशु मसीह क्रूस पर टांगे गए थे, the sins of the world was laid upon him. अभी ये सारे दुनिया के पाप जो है यीशु मसीह पे लादे गए. He entered into a kind of a blindness. अभी एक प्रकार के अंधेपन में वो जा पहुंचा. He was not able to see God. अभी वो परमेश्वर को देख नहीं पा रहा था. It's not God has forsaken him, but Jesus felt that as if God has forsaken him. अभी ये परमेश्वर ने उसका त्याग नहीं किया, पर यीशु मसीह को लगा कि परमेश्वर ने उसका त्याग किया. He felt like that as if God has forsaken him. उसने ऐसे महसूस किया कि परमेश्वर ने मेरा त्याग किया है. Because he entered into a kind of a human blindness, he said, my God, why have forsaken me? अभी जब वो क्रूस पर था, एक इंसान अंधेपन में जब जाता है, उस अंधेपन में वो जा पहुंचा और ऐसे कहा कि मेरे प्रभु तूने मेरा त्याग क्यों किया? And you know, as usual as we used to feel because of our sin, we feel separated. In the same way, Jesus, while carrying all the sin, he also felt separated from God. देखो हालात तौर पर जब हम पाप करते हैं और हमें लगता है कि हम अभी अलग हो गए हैं, उसी प्रकार से यीशु मसीह पे जब वो पाप लादे गए थे, उसने वही महसूस किया कि मैं परमेश्वर से अलग हो चुका हूँ. But the reality is this. पर सच्ची बात ये है. Father God never forsaken Jesus. पिता परमेश्वर ने यीशु मसीह को कभी त्याग नहीं किया. It is Jesus feeling as a human that God has forsaken him. अभी इंसान के तौर तरीके पर यीशु मसीह की महसूसियत थी कि परमेश्वर ने मेरा त्याग किया. But the Father God never forsaken him. पर पिता परमेश्वर ने उसे कभी त्याग नहीं किया. You understand? समझ में आ रहा है? Nothing can separate us from the love of God. पिता के परमेश्वर के प्रेम से कोई भी चीज हमें अलग नहीं कर सकता. Absolutely nothing. और कोई भी चीज नहीं. You understand? समझ में आ रहा है? When God decided to love you, he's not going to change his mind. और जब परमेश्वर निर्णय करता है आपसे प्रेम करने का, वो आपका अपना मन नहीं बदलेगा. You think that because you do certain wrong things, so God stopped loving you. आप ऐसे सोचते हो कि मैंने कोई गलत काम किया तो परमेश्वर मुझे प्रेम करना बंद करेगा? No. नहीं. His love is unconditional. उसका प्रेम बेशर्त का प्रेम है. Do you know what it means? Unconditional. आपको पता है बेशर्त का मतलब क्या है? It's not depends on you. आप पे निर्भर नहीं करता. It वो is not depends on your action. आपके कृति पे वो निर्भर नहीं करता. God is not loving you because you're so holy. आप बहुत ही पवित्र हो, इसके वजह से परमेश्वर आपसे प्रेम नहीं करता. God is loving you because he decided to love you. परमेश्वर आपसे क्यों प्रेम करता है? क्योंकि उसने निर्णय किया कि मैं तुझसे प्रेम करूंगा. God is not loving you because you do lot of ministry. आप जो है बहुत सारी सेवकाई करते हो, इसके
वजह से आपसे परमेश्वर प्रेम नहीं करता। God is not loving you because you give lot of money to the church। परमेश्वर आपको इस वजह से प्रेम नहीं करता क्योंकि आप कलीसिया में बहुत पैसा देते हो। God is not loving you because you are so good person। आप बहुत ही अच्छे व्यक्ति हो इस वजह से परमेश्वर ऐसा नहीं कि आपसे प्रेम करता। It's nothing do with your works। आपके कामों से लेके कोई भी आप काम क्यों ना करे आपसे कामों से लेके उसे कुछ लेना देना नहीं। He loves you because he decided to love you। वो आपसे प्रेम इसलिए करता है क्योंकि उसने निर्णय बनाया कि मैं तुझसे प्रेम करूंगा। Whatever you do, it's not going to change his mind। आप कुछ भी क्यों ना करे वो चीज उसका मन नहीं बदलने वाला। He continues to love that person। वो निरंतर रूप से उस व्यक्ति से प्रेम करते रहता है। Today I want to tell you। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ। He loves you with an unconditional love। वो आपको बेशर्त रूप से प्रेम करता है। If you receive his love, if you experience his love, your life will transform। अगर आप उसके प्रेम को प्राप्त करते हैं, उसके प्रेम का अनुभव करते हो, तो आपका जीवन परिवर्तित हो जाएगा। But if you're going to run away from him, you are going to miss something, he is not going to miss anything। पर अगर आप परमेश्वर से दूर भागने का प्रयास करते हो तो आप कोई तो चीज गवाने वाले हो, वो परमेश्वर कोई भी चीज नहीं गवाएगा। You understand? समझ में आ रहा है? See that in the Luke chapter 15। देखो लूका के 15वें अध्याय में। That boy ran away from him। वो बेटा परमेश्वर पिता से दूर भाग गया। But the father is always waiting in the same place। पर पिता जो है हमेशा उस जगह पर खड़े होकर उसकी राह देख रहा था। When he came back, जब वो बेटा फिर एक बार आया, and he is not repented, he is not confessed any sin। अभी कोई पाप का अंगीकार नहीं किया, कोई पश्चाताप नहीं किया। But you know the father have a compassion on him, Bible says। पर पवित्र शास्त्र ऐसे कहता है कि पिता ने उस पर तरस खाई। He ran। See, just imagine if how much love if he has for him, he will run towards him and hug him and kiss him। देखो उस पिता का कितना प्रेम उस पर था कि वो खुद जाकर दौड़ कर गया, उसको गले लगाया और चूमने लगा। You know, we always picture about angry God। देखो हमेशा जो है हम परमेश्वर का चित्र कैसे बनाते हैं, पता है कि वो बहुत ही क्रोधित परमेश्वर है। If God is so angry and he is very much angry about your sin and most of the time he is upset with you because you are not conducting yourself according to his standard। अभी देखो आप ऐसा चित्र बनाते हो कि परमेश्वर बहुत ही क्रोधित है और आपसे बहुत ही नाराज है, आपके पाप से लेके बहुत ही नाराज है। वो जो आपके साथ आप जैसे बर्ताव करने की वो अपेक्षा करते हैं, आप वैसे बर्ताव नहीं करते, वो इसलिए वो आपसे नाराज है। But I want to tell you, पर मैं आपको कुछ बताता हूँ। Jesus painting a picture about the God who is full of love। अभी यीशु मसीह परमेश्वर का चित्र इस प्रकार से बनाता है कि वो परमेश्वर पूरे प्रेम से भरा हुआ। I want to tell you, मैं आपको बताना चाहता हूँ। According to this worldly standard, according to this worldly logic, और इस दुनिया के तौर तरीके हिसाब से, God's love is foolishness according to this worldly logic। अभी ये दुनिया के तौर तरीके हिसाब से ऐसा है कि परमेश्वर का प्रेम जो है एक मूर्खता है। Just imagine this। अभी इस चीज से लेके कल्पना करें। Bible says we are all enemies of God। और पवित्र शास्त्र कहता है कि हम परमेश्वर सभी लोग परमेश्वर के शत्रु हैं। Romans chapter 5 verse 10। रोमियो के 5 अध्याय 10 वचन में। We were all enemies of God। हम जो है परमेश्वर के शत्रु थे। So what we are supposed to do with the enemy? हम जो है शत्रु के साथ हमें क्या करना चाहिए? We have to destroy our enemy। हमें शत्रुओं का नाश करना है। While we were enemies of God, जब हम परमेश्वर के शत्रु थे, instead of killing us, he gave his life for us। अभी हमें मारने के बजाय उसने खुद का जीवन हमारे लिए दिया। How wise it is for you to give your life for your enemy। अभी कितनी बुद्धिमान की वो बात है आपके शत्रु के लिए आपका खुद का जीवन देना। Think about this। इसके बारे में सोचिए। How wise decisionness is it for you to give your life for your enemies। कितनी बुद्धिमत्ता का वो निर्णय है कि अपने शत्रु के लिए अपनी जान देना। You can give your life for your friend, that makes sense। दोस्त के लिए अपनी जान दे सकती है, इसका कोई जो है अच्छी अकल बनती है। You know, instead of killing your enemy, you are giving life, abundant life to your enemy। अभी शत्रु को मारते नहीं है पर शत्रु के लिए जो है बहुतायत का जीवन दे रहे हैं। Think about this। इसके बारे में सोचे। How wise it is to forgive a person who never repented। अभी कितनी बुद्धिमान की बात है कि उस व्यक्ति को क्षमा करना जिसने कभी पश्चाताप नहीं किया। Listen to me carefully। ध्यान देकर सुने मुझे। A lot of people think, बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं। When you go to God and say, Lord, sorry, Lord, then only God forgives you।
बहुत से लोग ऐसा सोचते कि जब परमेश्वर के पास जाते हो बोलते प्रभु मुझे माफ कर तभी परमेश्वर आपको क्षमा करेगा। Otherwise, you know, he is going to hold the grudge on you. नहीं तो वो आपके आपके ऊपर बहुत ही खुन्नस रखेगा। You as if you think that God is waiting, God will wait until we say sorry Lord, I am repented. Sorry Lord, this is the last time. Lord, this is the last time. आप ऐसे सोचते हो कि परमेश्वर उसके लिए रुका है जब तक आप जाकर उसे ये ना बोलो प्रभु मुझे माफ करो ये अंत बार मैंने ये पाप किया इसके बाद नहीं करूंगा। Read in the Luke chapter 15. लूका के 15वें अध्याय में पढ़ो। He is not waiting for anybody sorry and repentance and forgiveness. किसी के माफी के लिए किसी के पश्चाताप के लिए वो परमेश्वर नहीं रुका। He ran, he hugged, he started to kiss him. वो दौड़ा वो गले लगाया उस बेटे को चूमते रहा। You know, whenever when people say, you know, oh, you have to repent. Then only God will forgive you. This and that sounds good, but that's not Bible. देखो जब ये ऐसा लोग बोलते हैं कि आपको पश्चाताप करना है आपको ये करना है अंगीकार करना है ये बहुत ही सुनकर बहुत ही अच्छा लगता है पर ये पवित्र शास्त्र में ऐसा नहीं है। First of all, they did not understand the word repentance. पहली दफा तो उनके जो है पश्चाताप का मतलब नहीं समझता। But repentance means change your thinking. अभी पश्चाताप का मतलब ये है कि अपनी सोच को बदलना। Change your mental condition. आपके जो है मानसिक तरीके को बदलना। Realize, you know, what is happening. और क्या हो रहा है इसकी जांच पड़ताल करना। Jesus said, यीशु ने कहा, Repent, the kingdom of God is at hand. और जो है पश्चाताप करो कि परमेश्वर का राज्य और नजदीक है। What Jesus said, यीशु ने क्या कहा, You are living a religious life. आप जो है धार्मिक जीवन जी रहे हो। Now the kingdom is coming. अभी जो है राज्य आ रहा है। Change your thinking. सोच बदलो। Think like a kingdom citizen. और जो है एक राजशाही के हिसाब से वो सोचो। So always, whenever people read about repentance, they somewhere, you know, put a link into sin. और जो है जब भी लोग जो है क्या करते हैं पश्चाताप के बारे में जब सोचते हैं तो कभी कभी जो पाप के बारे में वो जुड़ जाते हैं। If you have your Bible, अगर आपके पास अपना पवित्र शास्त्र है, If you have any Bible software, अगर आपके पास कोई बाइबल का सॉफ्टवेयर है, put the word repentance. आप जो है उसमें डालो रिपेंटेंस। Hardly anywhere it will be in connection with sin. कम से कम वहां पर जो है पाप से लेकर उसका जुड़ाव दिखाया जाएगा। But we are so trained in our religious teaching. Repent, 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 repent. We heard so much in connection with sin. Now the word when you hear repentance, immediately we think about, you know, I have to repent from this sin. I have to repent from that sin. अभी धार्मिक तौर तरीके पे हमने ऐसे हम लोग को मतलब प्रशिक्षण दिया है कि पश्चाताप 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 जब पश्चाताप करने की बात आती है कहीं तो लेके हम पाप से जुड़ाव करते हैं उसका। Sometimes, you know, people don't really understand what God has done for them. कभी कभार लोगों को सही में समझ में नहीं आता कि परमेश्वर ने उनके लिए क्या किया है। Before we were born again, हमारा नया जन्म होने से पहले we were sinner. हम पापी थे। But when you give your life to Jesus, पर जब तुमने तुम्हारा जीवन यीशु मसीह को दिया, Bible says you are a brand new person. आप पवित्र शास्त्र कहता है कि आप एक नए व्यक्ति हो। Everything, you know, gone, and now every whole thing has gone. Everything has become new. पुरानी चीजें बीत गई और सारी चीजें नई हो गई है। But you know, sometime, you know, in the pulpit, the pastors keep on telling that even to the believer, you are all sinner, we are all justified sinner. और जो है कभी कभी क्या होता है पर पुलपिट पे पासबान जो हमेशा जाकर वो बोलते हैं कि आप सभी लोग पापी हो और एक आप सभी न्यायी पापी हो। They use the word, we are all saved sinner. हम जो है वो जो है ऐसा शब्द इस्तेमाल करते हैं कि हम उद्धार पाए हुए पापी है। Before that you are only sinner, now you got a degree, now you are a saved sinner. अभी जो उद्धार पाने से पहले सिर्फ पापी थे अभी एक डिग्री मिल गई और हम उद्धार किए हुए पापी है। Now you are a special brand of sinner now. अभी जो है आप एक खास ब्रांड हो पापी का। Before that you are only sinner. पहले उससे उद्धार पाने से पहले सिर्फ पापी थे। Now you are a saved sinner. अभी उद्धार किए गए पापी। We are all justified sinner. अब न्याय दिए हुए पापी है। You know what justified means? अभी आपको पता है इसका अर्थ न्याय दिए हुए पापी इसका मतलब क्या? Justified means as if you have never done anything wrong, you are declared as a righteous person. न्याय मतलब इसका मतलब ये होता है कि आपने कभी कोई गलत काम नहीं किया और एक धर्मी व्यक्ति के जैसे आपकी घोषणा की गई है। It's like, you know, telling you are a very good and bad. और इसका मतलब यह सब बताते हैं कि आप बहुत ही अच्छे हैं और बुरे भी हैं। That is what a justified sinner means. इसका मतलब यही होता है कि जब न्याय किया हुआ पापी। You are righteous, but you are sinner. आप धर्मी हो पर आप पापी हो। You are a righteous sinner, brother. आप भाई आप धर्मी पापी हो। This is what they preach. यही तो प्रचार करते हैं। If any man in Christ is a new creation, all things are gone. अगर जो भी मनुष्य जो परमेश्वर में उद्धार पाया हो नई सृष्टि है पुरानी बातें बीत गई।
Paul says, पौलुस ऐसे कहता है, I have been crucified with Christ. मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ा गया हूँ. You know, we are all died with Christ. हम सभी लोग यीशु मसीह के साथ मर चुके हैं. Fully died. पूरी तरह से मर गए हैं. You understand? समझ में आ रहा है? You are fully died. पूरी तरह से मर गए. You are crucified with Christ. आप यीशु मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाए गए. Your old, past, sinful person is already crucified. अरे जो है आपका पुराना जो है पुराना पाप किया हुआ व्यक्ति पहले ही क्रूस पर चढ़ाया गया है. It is no longer I who live, but Christ lives in me. अभी मैं जो भी जीता हूँ मैं नहीं जीता पर परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह मेरे अंदर जीता है. It's a reality. ये सच्ची बात है. You are crucified. You died with Christ. आप यीशु मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाए गए हो, मर गए हो. Sometimes it's very funny that people misunderstand this word when Paul says, "I die daily." कभी कभार जो है वो ये बहुत ही मजाक के तौर पर होता है जब और वो लोग जो है उसको ऐसा समझते हैं जब पौलुस वहाँ पर ऐसा कहता है कि मैं यीशु मसीह के साथ रोज मरता हूँ. Some people say like this. कोई कोई लोग ऐसा बोलते हैं you have to daily die. हमें रोज मरना है. Already we died, finished. He finished it completely. पहले ही मर चुके हैं, पहले पूरी तरह से मर चुके हैं. What Paul is talking about, I die daily. अब पौलुस वहां पर क्यों ऐसे बात कर रहा है कि मैं रोज मरता हूँ. It's like he's going through a lot of persecution. क्योंकि वो बहुत बड़े सताव से जाता है. Wherever he go, people beat him and stone him, persecute him. और वहां पर जहां पर भी जाता है लोग बहुत ही उसे सताते हैं, मारते हैं, पथराव करते हैं. So it's every day, it's like, you know, he's surviving. अभी ऐसा क्या है, इसका मतलब ये है कि रोज जो है वो बचने लगता है. So he said, I die daily. इसके वजह से वो ऐसा बोलता है कि मैं रोज मरता हूँ. He is not trying to die to himself. He said that himself is already crucified with Christ. वो खुद से होकर मरने का प्रयास नहीं करता पर वो बोलता है कि मैं पहले ही मसीह के साथ मर चुका हूँ. Whenever God wants to do anything, he does it properly. जब भी परमेश्वर कुछ करना चाहता है वो तो अच्छी रीति से कर लेता है. When he wants to, you know, kill you, he killed you on the cross. जब वो आपको मारना चाहता था तो उसने पहले ही आपको क्रूस पर मार दिया. And you died completely. आप पूरी तरह से मर गए. There is no survival there. अभी वहां पर कोई बचाव नहीं. You are not like a lizard when you started to beat him, you know, suddenly that lizard, you know, began to, you know, a little bit, you know, here and there it will be shaking. अभी वो पाल के जैसे नहीं हो जहां पर lizard. वो हिंदी में चिपकली के जैसे आप नहीं हो जहां पर उसको ऐसे वो मारने का प्रयास करते हो और वो बचने का प्रयास करके यहां वहां भागती है. And still, you know, it will try to survive. अभी वो बचने का प्रयास करती है. No, he finished it completely. नहीं, उसने आपको पहले से पूरी तरह से खत्म कर दिया. A bold, sinful person has already died. और ये पुराना जो है पाप किया हुआ व्यक्ति पहले ही मर चुका है. Then why we are sinning? पर हम क्यों फिर पाप कर रहे हैं? Because we are living in this world. क्योंकि हम इस दुनिया में जीते हैं. You are, you know, going on and tuning yourself into this world frequency. और जाकर क्या करते हो कि इस दुनिया के फ्रीक्वेंसी में खुद को मोड़ लेने के मोड़ लेते हो. नीड फॉर यू टू सिन बट यू वॉलंटियरली गोइंग एंड डूइंग ऑल दोस थिंग्स. पाप करने की आपको कोई भी जरूरत नहीं है पर आप खुद को उस तरीके से मोड़कर पाप करते हो. एंड यू डोंट नो दैट यू नो यू आर सेव्ड. यू डोंट नो दैट यू बिकम अ न्यू क्रिएशन. आपको ये पता नहीं है कि आपका उद्धार हुआ है और आप एक नई सृष्टि हो. बट आई वांट टू टेल यू दिस. पर मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ. विद दिस आई वांट टू क्लोज. ये बोलकर मैं समाप्त करना चाहता हूँ. पीपल डू नॉट अंडरस्टैंड व्हाट अ चाइल्ड ऑफ गॉड इज. और लोग को समझ में नहीं आता कि परमेश्वर का संतान मतलब क्या होता है. एंड समटाइम्स दे डिड नॉट अंडरस्टैंड व्हाट गॉड्स वर्ड सेज. और कभी कभार उन्हें ये भी समझ में नहीं आता कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है. बाइबल सेज. पवित्र शास्त्र कहता है. रोमन चैप्टर 2 वर्स 4. रोमियो के दूसरे अध्याय चौथे नंबर के वचन में. इट इज द गुडनेस ऑफ गॉड लीड्स अस इनटू रिपेंटेंस. परमेश्वर की भलाई हमें पश्चाताप की मोड़ पर अगुवाई करती है. इट इज नॉट अदर वे अराउंड. ये दूसरे तौर तरीके के हिसाब से नहीं. इट्स नॉट एन ऑपोजिट वे. ये विरुद्धार्थी नहीं उसका. बट व्हाट वी सी इन द वर्ल्ड इट्स ऑपोजिट. अभी दुनिया में हम क्या देखते हैं इसके विरोध में. फर्स्ट यू रिपेंट देन ओनली गॉड विल शो हिज गुडनेस. पहले आप पश्चाताप करो तभी परमेश्वर अपनी भलाई आपको दिखाएगा. नो फर्स्ट गॉड्स गुडनेस. नहीं, पहले परमेश्वर की भलाई. इट इज द गुडनेस ऑफ गॉड लीड्स अस इनटू रिपेंटेंस. यह परमेश्वर की भलाई है जो पश्चाताप की तरफ हमारी अगुवाई करती है. लिसन टू मी केयरफुली. ध्यान देकर सुने मुझे. आई विल शो समथिंग. मैं आपको कुछ दिखाता हूँ. नाउ सी दिस बॉय इज हियर. अभी ये लड़का यहाँ पर है. से फॉर एग्जाम्पल ही हैज डन समथिंग अगेंस्ट मी. सॉरी. से फॉर एग्जाम्पल ही हैज डन समथिंग अगेंस्ट मी. अभी ऐसे जैसे देखते हैं कि इस लड़के ने मेरे विरोध में कुछ तो किया है. He has done something against me. मेरे विरोध में अभी इसने कुछ किया. Now he came towards me. अभी ये मेरी तरफ आ रहा है. Now I'm waiting. अभी मैं रुका हूँ. I don't want to give anything to him. मुझे तुझे उसे कुछ नहीं देना है. Let me see whether first he repent or not. अभी मुझे देखने दो पहले वो पश्चाताप करता है या नहीं.
I have a chocolate. मेरे पास चॉकलेट है. But I will not give to him. मैं नहीं दूंगा उसे. I have a ice cream. मेरे पास आइसक्रीम है. But I will not give to him. मैं नहीं दूंगा उसे. I have some money. मेरे पास कुछ पैसे है. But I will not give to him. मैं नहीं दूंगा इसे. Why? क्यों? I'm waiting for him to repent. मैं रुका हूँ ये कब पश्चाताप करेगा. I'm waiting for him to come and say sorry. अभी ये मैं रुका हूँ कि ये आकर मुझे कब मुझे माफी मांगेगा. So if he says sorry, अगर ये माफी मांगेगा, if he says please forgive me, अभी ये बोले कृपया करके मुझे क्षमा करो, then I'll say okay brother, I forgive you. हाँ, मैं फिर उसके बाद बोलूंगा कि ठीक है भाई, मैंने तुम्हें माफ किया. And then I will go slowly give the chocolate. धीरे जाकर मैं उसे चॉकलेट दूंगा. Then I will give him ice cream. धीरे जाकर उसे आइसक्रीम भी दूंगा. And because he says sorry, then I am giving money also. अभी वो सॉरी बोला इसलिए मैं उसे पैसे भी दूंगा. We think that God will do like this. हम ऐसे सोचते कि परमेश्वर कुछ इसी प्रकार से करता है. Subconsciously, people, everyone is thinking like this. और जो है मनिक रूप से जो है परमेश्वर जो है लोग ऐसे ही करते हैं. For us, the word sorry is very important. हमारे लिए ये सॉरी शब्द बहुत ही महत्वपूर्ण है. We will not leave the children until they say sorry. जब तक बच्चे माफी नहीं मांगेंगे या तो सॉरी नहीं बोलेंगे तब तक हम उन्हें ऐसे ही नहीं छोड़ देंगे. We keep on telling our children, sorry बोल, sorry बोल. हम बोलते रहते कि sorry बोल, then only know we want to forgive the child. उसके बाद ही हम उन्हें माफ करते हैं. Actually, we already forgive. अभी पहले ही हमने उन्हें क्षमा किया है. But we simply expecting the child to tell sorry. पर ऐसे ही ये बच्चे से अपेक्षा करते कि वो हमें सॉरी बोले. And some people, you know, they are so immature, even if you say sorry, they will not forgive you. और कोई कोई लोग इतने असहने होते हैं, आप माफी मांगोगे तो भी वो आपको वो माफ नहीं करेंगे. So now as if you know God is waiting, he should repent and confess and say sorry, forgive me, then only he will show his goodness. अभी ऐसा ही कुछ है कि परमेश्वर रुका हुआ है जब तक ये व्यक्ति उसे बोलेगा नहीं कि माफ कर, अंगीकार नहीं करेगा, पश्चाताप नहीं करेगा, तभी परमेश्वर सामने आएगा. And after he repent, then only he will give. अभी पश्चाताप करने के बाद ही वो कुछ देगा. People think like that. लोग ऐसी प्रकार से सोचते हैं. But listen carefully. ध्यान देकर सुने. Bible says. पवित्र शास्त्र कहता है. The goodness of God leads us into repentance. ये परमेश्वर की भलाई है जो पश्चाताप की तरफ अगुवाई करती है. So when this person done something against God. तो अभी ये व्यक्ति ने जब परमेश्वर के विरोध कुछ किया है. He come little closer to God. जब वो धीरे जो थोड़े नजदीक परमेश्वर से आता है. God is not waiting for him to say sorry. परमेश्वर उसके लिए रुका नहीं है कि वो परमेश्वर को बोले सॉरी. God is pouring out his goodness upon him. परमेश्वर क्या करता है, उसकी भलाई उस व्यक्ति पे उंडेल देता है. He still blesses him, he do miracle for him. वो फिर भी उसको आशीषित करता है, उसके लिए चमत्कार करते रहता है. I'm telling you, religious people cannot tolerate this, will not accept what I'm saying. मैं जो बोल रहा हूँ बताना चाहता हूँ कि ये धार्मिक लोग है जो ये सारी चीजें सह नहीं पाएंगे, ये सुन नहीं पाएंगे. Because religious people don't know the heart of God. क्योंकि धार्मिक लोग परमेश्वर के हृदय को समझ नहीं पाते, उन्हें पता नहीं. But praise God, I am not a religious person. पर परमेश्वर की स्तुति हो, मैं उस प्रकार का धार्मिक व्यक्ति नहीं. I know God's heart. मुझे पता है परमेश्वर का हृदय. I know what kind of person is my God. मुझे पता है कि परमेश्वर मेरा परमेश्वर किस प्रकार का व्यक्ति है. So God will pour out his love. तो परमेश्वर जो है उसका प्रेम उस पर उंडेल देगा. He do miracles for him. वो उसके लिए चमत्कार करेगा. And he shows love for him. और उसको अपना प्रेम दिखाएगा. I'll tell you in a natural way. मैं स्वाभाविक रीति से बताता हूँ. When he does something wrong against me. जब ये व्यक्ति कुछ इनके विरोध में कुछ करते हैं. And I'm showing still love to him. और फिर भी मैं उन्हें अपना प्रेम दर्शाता हूँ. He did not say sorry. उसने माफी नहीं मांगी. But still I'm giving something to him. पहली चीज ये है कि मैं कुछ उसे देता हूँ. And I'm giving him something. मैं उसे कुछ देता हूँ. And he was so touched. और उससे वो लेकर वो बहुत ही हक्का बक्का हो गया. He feel bad. और उससे बुरा लगा. Oh, I have not said even say sorry to him. मैंने इससे माफी भी नहीं मांगी और सॉरी भी नहीं बोला. But still he loves me and blesses me. फिर भी मुझे वो प्रेम करता है और आशीषित करता है. See this Anil Pastor giving me everything. देखो ये अनिल पासवान सब कुछ मुझे दे रहा है. I have not even say sorry to him. मैंने माफी भी नहीं मांगी, सॉरी नहीं बोला. But still Anil Pastor accept me, loves me and giving all these things. पर फिर भी अनिल पासवान ने क्या किया, यो मुझे प्रेम करते हो यार, सारी चीजें मुझे दे रहे हैं. Then his heart is touched. अभी क्या करता है, फिर उसके हृदय में एक स्पर्श होता है. His heart is touched by my love. अभी मेरे प्रेम से इसके हृदय को एक स्पर्श होता है. His heart is touched by my goodness. मेरी भलाई से इसके हृदय को एक स्पर्श होता है. Then he feel bad. तो अभी इसे बहुत बुरा लगता है. Then he saying sorry pastor. तभी वो बोलता है कि पासवान मुझे माफ करो. You know my goodness.
अभी देखो मेरी भलाई लीड्स हिम टू रिपेंटेंस, उसकी अगुवाई हुई उसको पश्चाताप करने के लिए। थैंक यू ब्रदर, धन्यवाद भाई। दैट्स व्हाट हैपनिंग, यही तो होता है। फर्स्ट इज गुडनेस, पहले उसकी भलाई। गुडनेस ऑफ गॉड लीड्स अस इनटू रिपेंटेंस, परमेश्वर की भलाई हमें पश्चाताप की तरफ अगुवाई करती है। I have some stories in the Bible and in my own personal life also. मेरे व्यक्तिगत जीवन में और पवित्र शास्त्र भी मेरी मेरी कोई कहानियां है। I'll tell one example in the Bible. पवित्र शास्त्र में मैं आपको उदाहरण बताता हूँ। In the Bible. पवित्र शास्त्र में। You know, we all know that one day Peter trying to catch a fish. हमें सभी को पता है कि पतरस एक दिन प्रयास कर रहा था वो मछली पकड़ने का। Whole night he toiled, he did not get anything. पूरी रात उसने वो जाल डाली, उसने कुछ नहीं मिला। And Jesus entered into his boat. अभी यीशु मसीह ने उसके जहाज में जो प्रवेश किया। And told him to put the net. अभी उस यीशु मसीह ने कहा कि वो जाल डाल। He got so much of fish. और उस जाल में बहुत सारी मछलियां आई। It's a blessing. ये आशीष। So much of fish. बहुत सारी मछलियां। It was like, you know, the net was about to break. अभी ऐसा था कि वो जालियां टूटने लगी। Then the two boat is about to sink. अभी जो है दो जहाज वहां पर डूबने पर थी। It was a net breaking, boat sinking blessing. अभी वो ऐसा आशीष था कि जाल टूटने वाला जो है जहाज डूबने वाला आशीष। You read your Bible. पवित्र शास्त्र आप पढ़ो। After that blessing. वो आशीष के बाद। What Peter said. पतरस ने क्या कहा? He looked at Jesus. उसने यीशु मसीह की तरफ देखा। By seeing this goodness. और उसकी भलाई को देखकर। He kneeled down and said, "Depart from me. I am a sinful man. I am not worthy to be with you." और उसने बोला कि परमेश्वर, उसने अपने घुटने पर आया, बोला कि परमेश्वर, मुझसे अलग हो जाओ, और मैं पापी व्यक्ति हूँ। You see? देखा आपने? What Jesus did there? यीशु ने वहाँ पर क्या किया? Did Jesus preach the sermon? यीशु मसीह ने कुछ शास्त्र भाग का प्रचार किया। You O sinner, repent today. आप जो है पापी हो, आज पश्चाताप करो। You are a sinner. आप पापी हो। See the darkness in the heart. आपके जो है हृदय में वो अंधकार देखो। How bad you are. आप कितने गंदे हो। See what you are doing yesterday. कल क्या किया आपने वो देखो। Repent, my brother, repent. मेरे भाई पश्चाताप कर, पश्चाताप कर। Jesus did not preach anything like that. यीशु मसीह ने ऐसा कुछ प्रचार नहीं किया। He just showed his love, sample of his love. अभी उसने सिर्फ अपने प्रेम का एक उदाहरण दिया। Peter repented, Lord, I am a sinful man. Depart from me, I am not worthy. पतरस ने क्या कि वहां पर पश्चाताप किया और बोला कि परमेश्वर मैं पापी व्यक्ति हूं, मैं आपके योग्य नहीं। God has blessed me in such a way. Sometimes I cried, God, why are blessing me? In what way I'm worthy for those blessings? परमेश्वर ने इतने महान रीति से मुझे आशीष किया। कभी कभार मैं रोया और बोला कि परमेश्वर आप मुझे इतना क्यों आशीषित कर रहे हो? I was so touched by his goodness so many times. उसकी भलाई से लेके बहुत सी बार मुझे बहुत अनोखा स्पर्श हुआ। As a pastor. पासवान होने के नाते। Being a pastor in this Mumbai for 10 years. इस मुंबई शहर में पासवान होने के नाते 10 साल। I have seen lot of people repented without preaching about repentance. और मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो है पश्चाताप का प्रचार किए बिना बहुत से लोगों ने पश्चाताप किया। I know today how many people left everything sitting here. और मुझे पता है कि कितने लोग जो है बहुत सारी चीजें छोड़कर यहाँ पर बैठे हैं। समझ में आ रहा है? They left so many things and sitting here. उन्होंने बहुत सारी चीजें छोड़कर यहाँ पर बैठे हैं। They have changed. They have forsaken lot of things. और वो बदल गए हैं, बहुत सारी चीजों का उन्होंने त्याग किया। What I was preaching. मैं क्या प्रचार कर रहा था? Every time preaching about God's unconditional love and goodness of God. हमेशा परमेश्वर के बेशर्त प्रेम के बारे में और उसकी भलाई के बारे में प्रचार करता। It is the goodness of God leads us into repentance. ये परमेश्वर की भलाई है जो पश्चाताप की तरफ अगवाई करती है। When people started experience his goodness, जब लोग जो है उसकी भलाई का अनुभव करने लगे, when people come to know how much God loves them, जब लोगों को पता चला कि परमेश्वर मुझसे कितना प्रेम करता है, they will begin to experience transformation in their heart. उनके हृदय में एक अनोखा परिवर्तन करने की शुरुआत करेंगे। We always love to preach about God's goodness. हमें हमेशा अच्छा लगता है परमेश्वर की भलाई के बारे में प्रचार करना। I never imagine an angry God. मैंने कभी कल्पना नहीं किया कि परमेश्वर क्रोधित है। That angry God does not exist. और पर क्रोधित परमेश्वर वहां पर है ही नहीं। Today I want to tell you. आज मैं आपको बताना चाहता हूँ। God is so good. परमेश्वर बहुत ही भला है। He loves you. वो आपसे प्रेम करता है। An everlasting love. और जो है अनंतकाली प्रेम से। An unchanging love. कहीं भी नहीं बदलने वाला प्रेम। A
I wanted to experience, feel His love. चाहता हूँ कि आप उसका अनुभव करें, उस प्रेम को महसूस करें. Take all the scripture about God's love for you. परमेश्वर के आपके लिए जो प्रेम है, उससे लेके सारे शास्त्र भागों को निकालें. If you don't know the scripture reference, ask us. We will give you. और आपको अगर शास्त्र भाग पता नहीं है, तो हमें मांगे, हम आपको देंगे. Write down all those scripture. वो सारे शास्त्र भागों को लिख ले. Read that scripture. वो शास्त्र भाग को पढ़े. And pray. और प्रार्थना करें. Read the scripture. और वो शास्त्र भाग पढ़े. Thank God. परमेश्वर को धन्यवाद दे. Read the scripture. शास्त्र भाग पढ़े. Worship him. उसकी आराधना करें. Read the scripture. शास्त्र भाग पढ़े. And meditate and soak yourself in those verses. मनन करें और उस वचनों में खुद को डुबोए. When you started to realize how much God loves you. जब आपको पता चलने लगता है कि परमेश्वर मुझसे कितना प्रेम करता है. When you started to feed yourself with agape, the divine love, God kind of love. और जब आपको खुद परमेश्वर के अगापे जो है अलौकिक प्रेम से खुद को खिलाना शुरू करते हो. You will become a success. आप जो है सफल बन जाओगे. Nobody can stop your success. आपकी सफलता को कोई भी नहीं रोकेगा. Your failure will become a history. आपकी जो है नाकामी एक इतिहास बन जाएगी. You will begin to live in a different frequency. आप जो है अलग फ्रीक्वेंसी में जीना चालू करोगे. One of my friends sent me on a video in WhatsApp. मेरे एक मित्र है, उन्होंने मुझे WhatsApp एक वीडियो भेजा. It's in Tamil and here and there he preaches says in English. और जो है वो तमिल में है, यहाँ वहाँ उन्होंने अंग्रेजी में प्रचार किया. He is not a Christian, वो मसीह नहीं. But my friend, you know, shared it, that video for a particular reason. पर जो है कुछ कारणों की वजह से मेरे मित्र ने मुझे वो वीडियो भेजा. One thing I know, he is not a Christian. एक चीज मुझे पता है कि वो मसीह नहीं. And he was preaching. और वो प्रचार कर रहा था. Telling people. वो लोगों को बता रहा था. About meditation. मनन करने के बारे में. He is saying, wise people will meditate. वो बोल रहा था कि बुद्धिमान लोग मनन करेंगे. And he's telling those people, और उन लोगों को बता रहा था, the only way to feel God by meditation. और सिर्फ एक मार्ग है परमेश्वर को महसूस करना मनन करने से. And he's telling the people, और लोगों को बताता है, God is not in Himalaya. अब परमेश्वर हिमालय में नहीं. Don't go there. वहां पर ना जाओ. God is not in the mountains. परमेश्वर पहाड़ों पे नहीं. God is not in the garden. परमेश्वर वाटिका में नहीं. God is inside of you. परमेश्वर आपके अंदर है. I'm amazed. मैं उससे देखकर बहुत ही हक्का बक्का हुआ. It's a Bible, biblical truth that God is inside of us. पवित्र शास्त्र की सत्यता है कि परमेश्वर हमारे अंदर है. And that person knows that God is inside. और वो व्यक्ति को पता है कि परमेश्वर हमारे अंदर है. God is inside of you. वो बोला कि परमेश्वर तुम्हारे अंदर है. The only way for you to realize, you have to meditate, sit. And you have to feel that your oneness with God. सिर्फ एक ही मार्ग है जिसको ये जानकारी प्राप्त करना कि बैठकर मनन करना और महसूस करना और परमेश्वर के साथ एकत्रित हो जाना. And he's telling when you started to sit and realize that God is with you. और उसने बोला कि जब आप एक जगह पर बैठकर और जब आप यह महसूस करने लगे परमेश्वर करने लगते हो कि परमेश्वर मेरे साथ है. He's saying you will have a super success. वो बोलता है कि आपको अति सफलता मिलेगी. You will operate in a different frequency. आप अलग अलग फ्रीक्वेंसी के कृति के हिसाब से चलोगे. He's telling failure will not be in your life. वो बोल रहा था कि नाकामी आपके जीवन में नहीं रहेगी. So he's telling, go and sit separately, meditate that you know God is inside of you, realize that God is inside of you. और उसने बोला कि जाकर खुद को अलग करो और अकेलेपन में बैठो, मनन करो और महसूस करो कि परमेश्वर मेरे अंदर है. In the recent time, that's what I'm teaching, you know, practicing the presence of God. How you can able to feel God's presence in your life. ये हालात इस समय में, इन दिनों में मैं यही प्रचार करता हूँ कि परमेश्वर की उपस्थिति को कैसे प्रैक्टिस करना और कैसे उसके उपस्थिति को महसूस करना. Started to feed yourself with the love of God. Your life is about to transform. और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर के प्रेम से खुद को महसूस करने का प्रयास करना शुरू करें. आपका जीवन बदलने की मोड़ पर है. Let's all stand up for prayer. हम सभी लोग प्रार्थना के लिए खड़े हो जाएंगे. Just I want to give you 2 minutes of time. मैं आपको 2 मिनट का समय देना चाहता हूँ. I want you to thank God and you know think about His love. मैं चाहता हूँ कि आप परमेश्वर को धन्यवाद दें और उसके प्रेम के बारे में सोचे. Just for few minutes. कुछ मिनट के लिए. I want you to think about His love. मैं चाहता हूँ कि आप उसके प्रेम के बारे में सोचें.